Good day to all of you and very warm welcome to my channel. I am Mrs. Harita Sadrani. I will explain you the State Board 4th Standard Mathematics subject. In my earlier 2 study videos, I have explained you the first chapter Geometrical Figures, topic Angles, and in second video the topic was circle. Now let us start with our today topic. The topic for today's class is geometrical figures, vertex and sides. In this class we will learn about the properties and also how to name the vertex and the sides of 3 basic geometrical figures, namely rectangle, square and triangle. But before moving ahead, we have to understand one of the important geometrical term, that is quadrilateral. ये बहुत important term है जो आपको ध्यान में रखना है या अभी समझना है ताकि आपको आपके बड़े classes में geometry समझने में आसानी हो. ओके, ये ज्योमेट्री रिलेटेड एक टर्म है, बहुत आसान है ये समझने के लिए. ओके, टू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ द वर्ड क्वाड्रिलैटरल, लेट मी डिवाइड दिस वर्ड इनटू 2 पार्ट्स. मैं इस वर्ड को 2 पार्ट में डिवाइड कर रही हूँ. ओके, क्वाड्री मींस 4, लैटरल मींस साइड्स. ओके, मैंने जब डिवाइड किया इस वर्ड को तो ये 2 पार्ट हुए. एक पार्ट है क्वाड्री मींस 4 एंड लैटरल means sides. So quadrilateral means 4 sides. एक ऐसा figure, geometrical figure, जिसकी 4 sides है, जिसकी 4 sides है. Now let's see the definition of the quadrilateral. Quadrilateral is plane closed geometrical figure. Quadrilateral एक plane और closed geometrical figure है with 4 sides, 4 vertices and 4 एंगल्स. एक ऐसा ज्योमेट्रिकल फिगर है जिसकी 4 साइड्स है, जिसकी 4 वर्टिसेस है और जिसमें 4 एंगल्स है. ओके, लेट मी शो यू द डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वाड्रिलैटरल टू अंडरस्टैंड दिस वेरी इजीली. द फर्स्ट फिगर वी कैन सी दैट इट हैव 4 साइड्स. सो फर्स्ट कंडीशन ऑफ द क्वाड्रिलैटरल having 4 sides is fulfilled. So this figure is having 4 sides, side 1, side 2, side 3 and side 4. So this is a quadrilateral. The second condition was 4 vertices. In the second image you can see these are the 4 vertices. Vertices means kya, jahan par 2 sides milti hai, the meeting point of the two sides is called vertex. ये उसका vertex है. यहाँ पर मिल रही है ये side और ये side मिल रही है, तो ये इसका vertex है. This sides meets this sides at vertex 1. This sides meet this side at vertex 2. This side and this side meets at vertex 3. This side and this sides meet at vertex 4. So this is an quadrilateral with 4 sides and 4 vertex. Third condition, 4 angles. In this diagram I have marked angles. You can see angles, yes. These angles are formed between 2 sides of the quadrilateral. This side an angle is formed, angle 1. Between this side and this side angle is formed, angle 2. Between this and this side the angle formed is named as angle 3. And this side and between this side an angle is formed, name as angle 4. Okay, so our 3 condition for any geometrical figure to be a quadrilateral is what? It should have a 4 sides, it should have 4 vertices and it should have 4 angles. Then we can say that the figure is a quadrilateral. Now let's see some definitions, sides, keeping in mind our geometrical figures.
साइड, द एज ऑफ अ ज्योमेट्रिकल फिगर इज कॉल्ड साइड्स. सो दिस इज द साइड ऑफ अ ज्योमेट्रिकल फिगर. ओके, दिस आर द साइड्स ऑफ द ज्योमेट्रिकल फिगर. एज ऑफ द ज्योमेट्रिकल फिगर्स आर कॉल्ड साइड्स. तो ये सब उसकी साइड्स है. वर्टेक्स, द पॉइंट वेयर टू साइड्स मीट इज कॉल्ड अ वर्टेक्स. ये वर्टेक्स है, राइट? मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, जहाँ पर दो साइड्स मीट होती है उस पॉइंट को हम बोलते हैं वर्टेक्स. एंगल, एंड एंगल इज फॉर्म्ड बिटवीन टू साइड्स. हम एंगल कैसे फॉर्म होता है, एंगल का डेफिनेशन क्या है, हमने फर्स्ट क्लास में देखा है, क्लास जब हमारा हुआ था स्टार्टिंग में ही हमने देखा है. अब ये जो एंगल है उसका डेफिनेशन हम ज्योमेट्री के हिसाब से, क्वाड्रिलेटरल के हिसाब से देख रहे हैं. मीनिंग सेम है लेकिन सिर्फ डेफिनेशन थोड़ा चेंज हो गया. एंड एंगल इज फॉर्म बिटवीन टू साइड्स. देखो, इस साइड और ये साइड के बीच में एक एंगल फॉर्म हुआ है, राइट? एंगल वन बिटवीन दिस साइड एंगल इज फॉर्म, दैट इज आई हैव नेम इट एज एंगल टू. ओके, होप यू अंडरस्टूड दिस. नाउ लेट्स सी आवर फर्स्ट ज्योमेट्रिकल फिगर, रेक्टेंगल. रेक्टेंगल इज अ क्वाड्रिलैटरल. मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, रेक्टेंगल क्वाड्रिलैटरल है. देखते हैं अभी रेक्टेंगल क्वाड्रिलैटरल है या नहीं है. उसके लिए हम पहले रेक्टेंगल की प्रॉपर्टीज़ को स्टडी करते हैं, फिर हम डिसाइड करेंगे कि रेक्टेंगल क्वाड्रिलैटरल है या नहीं. ओके, फर्स्ट प्रॉपर्टी, रेक्टेंगल हैव फोर साइड्स. अपोजिट साइड्स आर ऑफ इक्वल लेंथ. रेक्टेंगल हैव फोर वर्टिसेस. रेक्टेंगल हैव फोर एंगल्स. ये सब प्रॉपर्टी आपने थर्ड स्टैंडर्ड में की हुई है, राइट? आपको याद है ना? वेरी गुड. सो देखिए, ये चार प्रॉपर्टी, या फर्स्ट प्रॉपर्टी, ये प्रॉपर्टी और ये प्रॉपर्टी किसके सिमिलर है, किससे मिलती है? क्वाड्रिलैटरल से. तो हम ये कह सकते हैं कि हमारा रेक्टेंगल है वो भी एक क्वाड्रिलैटरल है, बिकॉज रेक्टेंगल हैव फोर साइड्स, रेक्टेंगल हैव फोर वर्टिसेस, एंड रेक्टेंगल हैव फोर एंगल्स, राइट? ओके, समझ में आया? दिस प्रॉपर्टी सेज व्हाट? अपोजिट साइड्स ऑफ अ रेक्टेंगल आर इक्वल लेंथ. जो अपोजिट साइड्स होती है रेक्टेंगल की वो कैसी होती है? इक्वल लेंथ की. ओके, नाउ ऑल द एंगल्स ऑफ अ रेक्टेंगल आर राइट एंगल्स. ये हम फोर्थ में पढ़ रहे हैं, थर्ड में आपको नहीं था एंगल्स का क्या मेजरमेंट होता है, वो प्रॉपर्टी में नहीं था. ओके, तो अभी रेक्टेंगल की फिफ्थ प्रॉपर्टी क्या है? ऑल एंगल्स ऑफ अ रेक्टेंगल आर राइट एंगल्स एंड दे मेजर 90 डिग्री. सबको पता है राइट एंगल क्या होता है? यस, वेरी गुड. सो सभी एंगल्स, जितने भी एंगल्स रेक्टेंगल में बनते हैं उनका मेजरमेंट होता है 90 डिग्री, और वो सब राइट एंगल्स होते हैं, राइट? होप यू अंडरस्टूड दिस प्रॉपर्टी. वेरी गुड. नाउ लेट्स सी हाउ टू नेम द साइड्स एंड द वर्टेक्स ऑफ रेक्टेंगल. साइड्स ऑफ अ रेक्टेंगल, हम देख रहे हैं ये रेक्टेंगुलर इमेज है, एक रेक्टेंगल है जिसे मैंने बनाया है. ओके, अब इसको ध्यान में रख के हम इसके साइड्स को नेम करेंगे, राइट? हम बोलते कैसे हैं बच्चे, हम कैसे बोलते हैं, हम जैसे हम कैसे पढ़ते हैं इसको, पी क्यू, राइट? दिस इज साइड पी क्यू. जैसे हम बोलेंगे वैसे ही लिखना है. देखो, साइड पी क्यू, साइड पी क्यू, क्यू आर, साइड क्यू आर, आर एस, साइड आर एस, साइड आर एस, साइड एस पी, साइड एस पी. अगर सिर्फ मैं पी क्यू लिखूँगी, क्यू आर लिखूँगी, एस आर लिखूँगी, एस पी लिखूँगी, तो क्या है ये, क्या समझ में आएगा? क्या ये अल्फ़ाबेट्स है, या किसी का नाम है, या कुछ शॉर्टकट है, या क्या है? कुछ समझ में नहीं आएगा. तो इसी के लिए अगर मैंने इनके सामने, ये सब के सामने अगर मैंने वर्ड साइड लिखा, साइड लिखा, तो ये समझ में आएगा कि ये एक रेक्टेंगल की साइड है, ये एक ज्योमेट्रिकल फिगर की साइड है. ये किसकी साइड है? एक ज्योमेट्रिकल फिगर की. सो आई विल राइट इट एज साइड पी क्यू, साइड क्यू आर, साइड एस आर, एंड साइड एस पी. ओके, जैसे बोलना है वैसे ही लिखना है, सिर्फ एक वर्ड हमको साइड ऐड करना है.
राइट, समझ में आया कैसे लिखना है, साइड को नेमिंग कैसे करना है? वेरी गुड. ना नेक्स्ट, अपोजिट साइड्स आर इक्वल. हम इसे कैसे लिखेंगे? बोलने के लिए तो हम बोलते हैं कि ऑल अपोजिट साइड्स ऑफ अ रेक्टेंगल आर ऑफ इक्वल लेंथ. लेकिन लिखेंगे कैसे? देखो, हमको पता है कि ये साइड पी क्यू और साइड आर एस क्या है? अपोजिट है, एक दूसरे के सामने सामने है. सिमिलरली साइड क्यू आर इज अपोजिट टू साइड एस पी, सामने सामने है. तो लिखेंगे कैसे कि दे आर ऑफ इक्वल लेंथ? वो लिखने का तरीका ये है. साइड पी क्यू इज इक्वल टू, बीच में इक्वल टू साइन डालोगे, टू साइड एस आर. साइड पी क्यू इज इक्वल टू साइड एस आर. एंड साइड क्यू आर, साइड क्यू आर इक्वल टू साइड एस पी, साइड एस पी. वेरी सिंपल, साइड पी क्यू इज इक्वल टू साइड एस आर, एस आर. साइड क्यू आर इज इक्वल टू साइड एस पी. ईजी, वेरी गुड. नाउ लेट्स सी हाउ टू नेम द वर्टिसेस ऑफ अ रेक्टेंगल. वी नो देर आर फोर वर्टिसेस, राइट? तभी ये क्वाड्रिलेटरल फिगर है. तो कितनी वर्टिसेस है? फोर. अगर मैं सिर्फ पी क्यू आर एस लिखूंगी तो क्या समझ में आएगा? ये अल्फ़ाबेट्स है क्या? किसी का नाम है? कुछ एब्रीवेशंस है? क्या है? कुछ समझ में नहीं आएगा. तो सिर्फ हमको क्या करना है? हमको इस पी के आगे लगाना है वर्टेक्स. तो ये समझ में आएगा कि ये एक ज्योमेट्रिकल फिगर का वर्टेक्स है, ये एक रेक्टेंगल का वर्टेक्स है. सो वर्टेक्स पी, वर्टेक्स क्यू, वर्टेक्स आर एंड वर्टेक्स एक्स एस. ओके, वर्टेक्स एस. हम लिखते समय ना ऐसे ही लिखेंगे, क्लॉकवाइज लिखेंगे, तो हम कुछ भूलेंगे नहीं. आप कभी ये लिखोगे, फिर ये लिखोगे, फिर ये लिखोगे, तो हम भूल जाएंगे. इसके लिए हम उसको अल्फ़ाबेटिकली ही लिखेंगे ताकि हम कुछ लिखना भूलेंगे नहीं. साइट का नाम भी देखो मैंने कैसे लिखा है, पी क्यू, साइट पी क्यू, साइट क्यू आर, साइट आर एस एंड साइट एस पी, ताकि पूरे साइट्स मैंने कवर की और लिखते समय मैंने वैसे ही लिखा है. राइट, होप यू अंडरस्टूड हाउ टू नेम, राइट द नेम ऑफ द साइट्स, हाउ टू शो द अपोजिट साइट्स आर इक्वल एंड हाउ टू नेम द वर्टेक्स ऑफ द रेक्टेंगल. नाउ लेट्स सी द नेक्स्ट ज्योमेट्रिकल फिगर, दैट इज स्क्वायर. स्क्वायर इज अ क्वाड्रिलैटरल. नाउ लेट्स सी वेदर स्क्वायर इज अ क्वाड्रिलैटरल और नॉट. जैसे हमने रेक्टेंगल को फुल प्रूफ किया कि वो क्वाड्रिलैटरल है, वैसे ही हम स्क्वायर को भी देखेंगे कि वो क्वाड्रिलैटरल है या नहीं है. उसके लिए हम प्रॉपर्टीज को पढ़ेंगे. स्क्वायर हैव फोर साइड्स, ऑल साइड्स ऑफ इक्वल लेंथ. स्क्वायर हैव फोर वर्टिसेस. स्क्वायर हैव फोर एंगल्स. स्क्वायर एक क्वाड्रिलैटरल है, उसकी फर्स्ट कंडीशन ही उसने फुलफिल की. क्वाड्रिलैटरल का मतलब क्या है? फोर साइड्स. तो स्क्वायर में कितनी साइड्स है? फोर साइड्स. तो स्क्वायर इज ऑल्सो अ क्वाड्रिलैटरल. और स्क्वायर में कितने वर्टिसेस है? फोर. और कितने एंगल्स है? फोर एंगल्स. जो ये सेकेंड प्रॉपर्टी है स्क्वायर की, वो उसे रेक्टेंगल से अलग करती है. रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी क्या है? उसकी अपोजिट साइड्स इक्वल है, राइट? अपोजिट साइड्स क्या है? इक्वल है. बट स्क्वायर की सभी साइड्स इक्वल लेंथ की है. इन स्क्वायर ऑल द साइड्स आर ऑफ इक्वल लेंथ, बट इन रेक्टेंगल द अपोजिट साइड्स आर ऑफ इक्वल लेंथ. सो दिस प्रॉपर्टी मेक हेल्प अस टू अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन अ स्क्वायर एंड अ रेक्टेंगल. ओके, द फिफ्थ प्रॉपर्टी सेज व्हाट? ऑल द एंगल्स ऑफ स्क्वायर आर राइट एंगल, दैट इज 90 डिग्री. तो ये भी प्रॉपर्टी रेक्टेंगल के साथ सेम है. ओके, तो जितने भी एंगल्स स्क्वायर में बनते हैं सभी राइट एंगल्स हैं और उनका मेजर है 90 डिग्री. ओके, होप यू अंडरस्टूड द रेक्टेंगल अबाउट द स्क्वायर. ओके, होप यू अंडरस्टूड दिस प्रॉपर्टी. एंड ऑल्सो ऑल द एंगल्स ऑफ अ स्क्वायर आर राइट एंगल. नाउ लेट्स सी हाउ टू राइट द नेम्स of the sides, how to show all sides of a square are equal and how to name the vertices of a square. Same है, अगर आपको rectangle का समझ में आया होगा तो आपको square को समझने में difficulty नहीं जाएगा. देखो,
साइड एम एन, साइड एम एन, साइड एन ओ, साइड एन ओ, साइड ओ पी, साइड ओ पी, साइड पी एम, साइड पी एम। हमको सिर्फ एक वर्ड साइड आगे रखना है, लगाना है, जिससे हमें समझ में आएगा कि ये जो पी एम है, एम एन है, ओ एन है, ओ पी है, ये क्या है, ये एक साइड है एक ज्योमेट्रिकल फिगर की। ओके, हमने पढ़ा था प्रॉपर्टी की कि स्क्वायर की ऑल साइड्स इक्वल होती है। बोल तो सकते हैं हम ऑल साइड्स ऑफ स्क्वायर आर ऑफ इक्वल लेंथ, बट लिखेंगे कैसे उसे, लिखते समय हमें ऐसे लिखना है। ओके, साइड एम एन, साइड एम एन इज इक्वल, बीच में इक्वल टू का साइन डालना है, इज इक्वल टू साइड ओ एन, इज इक्वल टू साइड ओ पी, इज इक्वल टू साइड एम पी। सो ऑल द फोर साइड्स ऑफ अ स्क्वायर आर ऑफ इक्वल लेंथ। द वे वी विल राइट इज दिस, राइट। नाउ द नेमिंग ऑफ द वर्टिसेस, वेरी सिंपल। ओके, वी हैव टू जस्ट राइट द नेम वर्टेक्स, वर्टेक्स एम, वर्टेक्स एन, वर्टेक्स ओ, वर्टेक्स पी, वर्टेक्स पी। एम एन ओ पी लिखोगे तो समझ में नहीं आएगा, जैसे मैंने पहले बताया। तो जस्ट आपको लिखना है एक आगे नाम, वर्टेक्स एम, वर्टेक्स एन, वर्टेक्स ओ एंड वर्टेक्स पी। होप यू अंडरस्टूड टिल दिस। नाउ लेट्स सी द नेक्स्ट फिगर, रेक्टेंगल, सॉरी ट्रायंगल। ट्रायंगल इज अ प्लेन क्लोज ज्योमेट्रिकल फिगर। ट्रायंगल क्या है? ट्रायंगल एक क्लोज ज्योमेट्रिकल फिगर है। And what are the properties of a triangle? Yes, these are the properties जो आपने third में की थी। Triangle have three sides, triangle have three vertices, triangle have three angles। क्या बोल सकते हो triangle quadrilateral है या नहीं? है ना, quadrilateral नहीं है। कैसे? क्योंकि triangle में कितनी sides है? Three sides। और quadrilateral में कितनी sides होनी चाहिए? Four sides। Okay, इसलिए मैंने यहाँ पर लिखा नहीं है कि triangle is a quadrilateral। मैंने क्या लिखा है? ट्रायंगल इज अ प्लेन क्लोज ज्योमेट्रिकल फिगर। ओके, सो ट्रायंगल इज नॉट अ क्वाड्रिलैटरल, बिकॉज उसकी कितनी साइड्स है? थ्री साइड्स है। और क्वाड्रिलैटरल में कितनी साइड्स होनी चाहिए? फोर साइड्स। सो दिस आर दी प्रॉपर्टीज ऑफ अवर ट्रायंगल। ओके, मैंने यहाँ पे ट्रायंगल्स के एंगल के बारे में मेंशन नहीं किया है, बिकॉज देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ ट्रायंगल्स are made based on the measurement of their angles. There are different types of triangle are there based on the measures of their angles. बहुत type के triangles है जो उनके angles के measurement पर base होते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर angles का measurement लिखा नहीं है, वो आप आने वाले आपके बड़े classes में आपको पता चलेगा। Okay? Now let's see how to name the sides of triangle and vertices of a triangle. Same hai, side xy, side yz, side zx. Okay, now let's name the vertices of a triangle, vertex x, vertex y and vertex z. Same jaise humne pehle wale do squares aur रेक्टेंगल में सीखा है, सेम, राइट। इन दिस फोर्थ स्टैंडर्ड वी आर नॉट गोइंग टू लर्न हाउ टू राइट और हाउ टू नेम द एंगल्स फॉर्म्ड बाय द डिफरेंट ज्योमेट्रिकल फिगर। ज्योमेट्रिकल फिगर्स के जो एंगल फॉर्म होते हैं ना, उनको हम नेमिंग करना अभी फोर्थ में नहीं सीखने वाले। जस्ट वी हैव टू लर्न हाउ टू राइट द नेम्स ऑफ द साइड्स एंड द नेम्स ऑफ द वर्टेक्स ऑफ द गिवन ज्योमेट्रिकल फिगर। With this, we come to an end of our lesson number 1, geometrical figures. In today's study video, I have included all those points which are required for you to do your textbook exercise, which is on page number 6. If you have listened to my explanation carefully and understood it very well, then it will be a very easy
for you to do this two exercise. I will request you to like and share my videos and also subscribe it, and do not forget to click on the bell icon so that whenever I upload any new study videos, you will be the first to receive it. So that's all for today. Bye bye. Take care. Thanks a lot.